हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में पैटर्न लॉक फिंगर पैटर्न कैसे ऐड करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे। आपको देखना है और फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड, आपको ऑप्शन देखने में आता है फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद में कर इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में। यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पे क्लिक करके यहाँ से आपको स्क्रीन लॉक, फिंगर लॉक, फेस लॉक, स्मार्ट लॉक, तो आपको अपने फ़ोन में फिंगर पैटर्न पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप कोई भी पैटर्न सेलेक्ट करके बैक हो जाएंगे। यहाँ से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में फिंगर अच्छे से ऐड कर लेना। तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे से अपना फिंगर ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको फ़ोन में काफ़ी अच्छे से आपका फिंगर ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन में डन का, आपको डन पे क्लिक कर देना। तो इस प्रकार आप अपने फ़ोन में फिंगर पैटर्न ऐड करेंगे। तो अगर फ्रेंड आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय, टेक केयर।